बिल्कुल ना। अस्सलाम वालेकुम जी। ये जो पेशेंट है इनका नाम है उस्मान साहब और ये हमारे पास नारोवाल से तशरीफ़ लाए हैं। इनको 4 साल से कमर दर्द है और साथ पट्ठों के अंदर अकड़ा हुआ है। ज़रा इनसे पूछते हैं इनको दर्द ये किस तरह शुरू हुई, फिर इनकी ट्रीटमेंट करते हैं। उस्मान साहब मुझे बताएं कि आपको मसला शुरू कैसे हुआ? सर ये ना वजन उठाए हुए मेरा ना एकदम से झटका लगा था तो दर्द निकली थी। क्या ठीक उठा है। रहे क्या उठाया था? वजन सर पे कोई उठाया था, घर में कोई। ठीक है। अच्छा। तो वो उठाए एकदम से ऐसा झटका निकला कि मेरे से वो वजन जो उठाया हुआ था ना, हम्म। वो भी नीचे नहीं फेंका जा रहा था। अच्छा। फिर वो तकरीबन 10 दिन तो मैं उठा ही नहीं हूँ चारपाई से। तो कमर से कोई कड़क की या टिक की नहीं, आवाज़ आई थी कुछ उसमें? नहीं है, सिर्फ दर्द निकली थी। लेकिन बहुत हैवी दर्द थी कि मेरे से वजन जो उठाया हुआ था वो नीचे गिर ही नहीं रहा था। और तब से 4 सालों से दर्द ही चल रही है? दर्द चल रही थी, लेकिन पहले तो कम थी, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा इसके रही है। इलाज में दवाइयाँ फिजियो आपने करवाई? हाँ, सब कुछ करवाया लेकिन कोई फ़र्क नहीं था अच्छा। बाद आज आप हमसे एक पहले सेशन करवा कर गए में। थे, जी, बिल्कुल, आज बिल्कुल। दूसरा सेशन है। तो जी। मुझे बताएं कि पिछले अब तकरीबन आप 10 दिन बाद आए हैं, इस 10 दिन में कुछ फर्क पड़ा है हाँ, पहले से? काफ़ी पहले बेहतर से हूँ। बेहतर है हाँ, लेकिन बेहतर अभी से भी दर्द है? अभी भी दर्द है लेकिन काफ़ी बेहतर हूँ पहले से। ठीक है, उल्टा लेटे हैं जरा आपको चेक करें। अभी हम उस्मान साहब की जी एडजस्टमेंट करने वाले हैं। इनके जब हमने पहले सेशन में एक्सरेज देखे तो एक्सरे स्कैन के मुताबिक इनका एक जो कमर का कर्व है वो स्ट्रेट था। दूसरे नंबर पे इनकी L5S1 यानी कि आखिरी दो मोनों के दरमियान भी स्पेस रिड्यूस थी, जो कि ये चीज शो कर रही थी कि इनकी असल में डिस्क के ऊपर कंप्रेशन आया हुआ है और डीजनरेशन है, जिसकी वजह से इनको ये पेन आ रही है। तो अभी इन्हें एडजस्ट करेंगे और फिर इनसे तबीयत पूछते हैं कि क्या हालात है। रिलैक्स, पाउंड हिले। बिल्कुल ढीला छोड़ना। बिल्कुल रिलैक्स। चेहरा ढीला, बिल्कुल ना। चलो ढीला, सीधा लेटिएगा, हाथ पेट पे, दोनों हाथ पेट पे। जो वर्जिशें आपको सिखाई थी कर रहे हैं? जी, जी। डेली कर रहे हैं? दिल्ली का है सुबह शाम। पाँव सीधे, बिल्कुल रिलैक्स। बिल्कुल ढीला छोड़ दें, फिर फोल्ड, ये भी ताकत से जोड़े। रिलैक्स, पाँव सीधे कर दें, हाथ पेट पे, बिल्कुल जिस्म ढीला छोड़ दें, बिल्कुल नरम बिल्कुल है। इसका खिंचाव गर्दन में ही रहा है कि नीचे भी है? नीचे हो गया, उधर कमर तक कमर गया। तक गया? जी। नाड़ोवाल तक आया खिंचाव? हाँ, नारवल से आके। थोड़ा सा नीचे हो, बाजू, ये वाला, हाथ ऐसे पकड़ लें, कंधा ढीला, टांग ऐसे सीधी, सीधी करनी है ऐसे, बिल्कुल जिस्म रिलैक्स छोड़ दें, बिल्कुल ढीला आगे आने दें, और लाल, कंधा ढीला, आगे आने दें, कंधा रिलैक्स्ड। चले पूरा सांस करके बाहर, और टांग फोल्ड, टांग सीधी, बाजू, हाथ ऐसे पकड़ लें, टांग सीधी, कमर बिल्कुल रिलैक्स्ड। आपने लंबा सांस बाहर निकालना है, बस, कंधा रिलैक्स्ड। फिर से आगे आने दें,
नीचे, चेहरा रिलैक्स्ड, नीचे, चेहरा रिलैक्स्ड, कंधा ढीला। जी जनाब, जवान हुए हैं कि नहीं हुए? हाँ बेहतर भी है, काफी सुकून मिल रहा है। अच्छा, इस तरह है कि ये मसला होता है पुराना, जी जी इसके लिए आपको कुछ वर्जिशें लगातार करनी पड़ती। जी जी और जब आप ये वर्जिशें शुरू करते हैं, शुरुआत के हफ्ते 10 दिन थोड़ा सा मुश्किल गुजरते हैं क्योंकि जिस्म को आदत नहीं होती वर्जिशों की। जी जैसे जैसे आदत पड़ती है फिर जाके बेहतरी आना शुरू हो जाती है। ये वर्जिशें आपको कुछ महीने फजल रखेगा। रीढ़ की हड्डी के पास के कुछ पट्टे हैं जी वो मजबूत होते हैं तो आपकी तो जब तक मजबूत नहीं होंगे तब तक मसला तार चढ़ाव में रहेगा। गलती ये होती है मरीज 15-20 दिन में बेहतर हो जाता है, जी वर्जिश छोड़ देते हैं, दोबारा 6 महीने में दर्द वापस निकल आती है। तो अगर इसे परमानेंटली आपने जान छुड़ानी है तो ये वर्जिशें आपको लगातार करनी पड़ेंगी। जी। वैसे आप वॉक वगैरह वर्जिश तो करते हैं ना वो नॉर्मल करता हूँ फिटनेस के लिए, हाँ बिल्कुल, साथ जो हमने वीडियोस आपको भेजी थी वो भी कर वो रहे भी हैं। कर रहा हूँ। बस वो लगातार जारी रखें। और आपका काम क्या है? मैं गारमेंट्स की शॉप है। उसमें वजन उठाना पड़ता है। नहीं वजन, ये अब आज मार्केट इधर वजन। यदि आपकी ट्रैवलिंग हो ना नारोवाल से जी इधर जी मार्केट में जो वेट उठाना है, सिर्फ और सिर्फ तब बेल्ट पहननी है। जी नॉर्मली बेल्ट हम एडवाइस नहीं करते, लेकिन चूंकि वजन उठाना पड़ता है, कोर मजबूत कमजोर है, जी इसलिए आपने सिर्फ और सिर्फ सफर में और मार्केट आना जाना तब आप बेल्ट पहनेंगे। जी वैसे कोशिश करें बेल्ट ना ही पहने। और वर्जिश दिन में 2 दफा करनी है। ठीक है। मौसम ठंडा है, हफ्ते में 2 दफा मछली लाजमी खानी है। टकोर दिन में 1 दफा करनी है रात को सोने से पहले। अल्लाह फजल रखेगा, इंशाल्लाह बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। ठीक है, ठीक हो गया जी।